नमस्कार फ्रेंड्स, वेलकम टू दीपमाला किचन। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ होममेड रेमेडी। ये रेमेडी मैंने बनाई है खांसी जुकाम और सर्दी के लिए। जैसे ही मौसम चेंज होता है तो मोस्टली ये प्रॉब्लम होती है बच्चों में, बड़ों में, सभी में। तो एक घरेलू नुस्खा मैं आपके साथ आज शेयर करूँगी। आप ज़रूर मेरे चैनल को फॉलो करें। इस रेमेडी में मैं जितने भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ करूँगी वो हमारी किचन में ईज़िली पाए जाते हैं। चलो तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सर्दी जुकाम और खांसी के लिए मैंने यहाँ पे, आप देखेंगे तो मैंने यहाँ पे जितना भी अपने किचन में रखा होता है इंग्रेडिएंट्स वो यूज़ करूँगी। यहाँ पे ये मैंने मगा ली हुई हैं। साथ में मैंने यहाँ पे काली मिर्च है, बड़ी इलायची, साथ में मैंने यहाँ पे छोटी इलायची जो ग्रीन वाली होती है वो ली हुई है। इस तरह से आप ले लें। बहुत कम इंग्रेडिएंट्स डलते हैं बट इसका बेनिफिट जो है वो हमारी हेल्थ के लिए प्रॉपर रहता है। आप ज़रूर ट्राई करें इस तरह से। तो सबसे पहले अपना स्टेप रहेगा, मैं इन सबको करूँगी ड्राई रोस्ट। ड्राई रोस्ट हम इसलिए करेंगे ताकि ये अच्छे से जो ग्राइंड हो सके। अदरवाइज़ आप सबको पता है रेनी सीज़न चल रहा है तो इसमें थोड़ा सा, इनमें जितने भी मसाले होते हैं इन सब में मॉइस्चर आ जाता है। आपने इसको मीडियम फ्लेम पे ड्राई रोस्ट करना है। जब आप इस तरह से कोई भी रेमेडी बनाते हैं तो आपने सबसे पहले क्वांटिटी जो उसकी कम रखनी है। उसके बाद आपको उसके बेनिफिट्स लगेंगे अपने आप, तो आप धीरे धीरे उसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। आप इसको एज ए स्टोर करके रख सकते हैं। इजीली ये 3 से 4 महीने चल जाता है। बार बार आपको इसमें एफ़र्ट्स करने का नहीं होता। फिर इस तरह से मैंने इन सबको पैन में ऐड कर लिया है और आप स्पून की हेल्प से इसको स्टर करते रहें। मसाले जो आप देखेंगे तो अच्छे से अब ड्राई रोस्ट हो चुके हैं। आपने इनको हार्डली 2 से 3 मिनट लगा के मीडियम टू लो फ्लेम पे आपने पकाना है। आपने इसको ओवर कुक नहीं करना है, जलाना नहीं है। जैसे ही ठंडा हो जाए उसके बाद आपने इसको ग्राइंड कर लेना एक फ़ाइन वाला। इस तरह से आप पाउडर फॉर्म में इसको रेडी कर लें। इस तरह से आपने इसको पाउडर फॉर्म में रेडी करना है। अब मैं साथ में लूँगी यहाँ पे हनी। हनी जो है मोस्ट इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स होगा इसका, क्योंकि ये हनी में बनाया जाता है जितना भी है मसाले। अब मैंने यहाँ पे 100 ग्राम हनी लिया है तो मैं इसमें 2 बड़े चम्मच मसाला ऐड कर दूँगी जो मैंने ग्राइंड करके रखा हुआ था। अगर आप हनी की क्वांटिटी ज़्यादा लेते हैं तो उस हिसाब से आप इसमें मसाला ऐड करें। अच्छे से अब आप इसे मिक्स कर लें। अगर किसी को बहुत लंबे टाइम से खांसी है या सर्दी जुकाम रहता है तो आपने ये नुस्खा ज़रूर अपनाना है। आपको खुद ही इसको यूज़ करने से इसके बेनिफिट्स नज़र आएंगे। ये रेमेडी 3 से 4 महीने बहुत इजीली स्टोर करके आप रख सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे ड्राई जो है वो अलग करके रख लिया है, इसका ड्राई पाउडर।
जब एक आपको लगे कि हाँ एक जार में ख़त्म हो गया तो आप दोबारा इसको ऐड कर सकते हैं। इस तरह से आपने बनाना है इसे। इसको लेने का मेथड यही रहता है कि आपने, अगर छोटे बच्चे हैं तो हाफ़ स्पून देना है आपने 3 टाइम्स, और बड़े हैं तो आपने उनको 1 चम्मच देना है। सुबह शाम और दोपहर को एक एक करके 3 चम्मच इस तरह से देने हैं आपने। बट इसके बाद जो आपने हाफ़ एन आवर तक पानी नहीं लेना है। इस तरह से आप देखेंगे तो सर्दी ज़ुकाम के लिए एक बहुत ही बढ़िया होममेड रेमेडी बनकर रेडी हो चुकी है। ये छोटी सी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय चैनल।